हाय फ्रेंड्स, डॉलिस किचन को आपण मान को स्वागत। आज मु सोयाबीन चिल्ली प्रस्तुत करी। सोयाबीन चिल्ली टी बहुत कम समय भितर प्रस्तुत हो खाइबा पई भी बहुत भल लागिबो। तो आज रेसिपी को देखंतु, पसंद आसिले लाइक शेयर सब्सक्राइब करनियंतु। तो चलते अब स्टार्ट करी नबा। तो मुझे सोयाबीन चिल्ली पई कौन सब सामग्री नहीं, मुझे किसी सोयाबीन नहीं 2 कप पाखापाखि हम सोयाबीन और गोटे कैप्सिकम को एमती काटिकी नहीं, और ये गोटे बड़ साइज पियाज को भी एमती काटिकी नहीं, और 6 ରୁ 7टी रसुण गला को एमती चुन चुन कर काटिकी नहीं, और अदा को 1 इंच अदा को भी एमती चुन चुन कर काटी नहीं, किछि गोलमरीच गुंड और ये किछि 3 चम्मच कॉर्नफ्लोर नहीं, 2 चम्मच मैदा भी नहीं। तो मुझे किसी पानी भी नहीं, पानी को गरम करी नहीं जाइए। तादरे में आम सोयाबीन पकई नबा, ताको आम भलसे गोले नब और किसी समय छाड़ीदबा फुलवा पाई। तो आमर ये हो गला सोयाबीन, देखो केते भलसे फुली जाइए। आधे टिके पानी दे दबा, ठंडा पानी। ताको आम ए सबू जाक भलसे चुपुड़ी की नहीं छिपा। देखो मुझे सबू जाक चुपुड़ी की नहीं गली। ताधरे 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर दे दबा, किछि ग्रेवी पाई रखीदेली कॉर्नफ्लोर, और 2 चम्मच मैदा भी दे दबा, गोलमरीच गुंड, लूण और किसी काश्मीरी चिल्ली पाउडर 1/2 चम्मच को भलसे गोले नहीं छिबा। तो देखो मुझे भलसे गोले नहीं गली, आपको आम छाणीबा। तो मुझे कड़ाई रे किसी तेल को गरम करी नहीं जाइए, तेल भी गरम हो गला। एबे आम सोयाबीन पकेबा। ताको आम एबे गोल्डन ब्राउन हवा पर्यंत छाणीबा। तो देखो आमर ये सोयाबीन गोल्डन ब्राउन हो गला। आपको गोटे प्लेट को आम काढ़ी नबा। तो बाकी सब सोयाबीन को पकई नबा। आपको भी सेमती गोल्डन ब्राउन हवा पर्यंत छाणी नबा। तो हो गला, आपको भी काढ़ी नहीं छिबा। तो मुझे गोटे कड़ाई नहीं, कड़ाई रे 3 चम्मच पखापाखि हम सोरिष तेल देली, काटिकी रखि रसुण को पकई नबा, और अदा को भी पकई नबा, काटिकी रखि अदा। के गोले दबा, आमर हो गला। एबे पियाज और कैप्सिकम पकई दबा। ताको आमे हाई फ्लेम रे 1 सेकेंड हवा पर्यंत भाजवा। लूण टेस्ट अनुसार, जिते फास्ट हम से फास्ट भाजवा।
कहीं ये बेसी समय भाजिले टेस्ट भल आसबनी। गोटे चम्मच टमाटो सॉस, गोटे चम्मच ग्रीन चिली सॉस और गोटे चम्मच सोया सॉस। काश्मीर चिली पाउडर हाफ चम्मच आपको भले से मिसई दबा। तो ये हमारा हो गलानी। जो कॉर्नफ्लोर रखी थी तादर किसी पानी देकर आपको गोले नहीं जाइए आपको देदबा। गोले नहीं जीवा। अदर सोयाबीन को पके नवा। हमारे गोले नहीं जीवा आपको रुटी किंबा परोटा पूरी सहित खाई परिबे बहुत भल लागिबो। तो हमारे एठी हो गलानी। गैस बंद कर नवा आपको गरम गरम प्लेट को काढ़ी नवा। देखंतु केते बड़ा देखा आपण माने निश्चय बनैकी खांतु। केमती लागिला मते कमेंट करी जणांतु। हमारा प्रस्तुत हो गला सोया चिली।